बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल और आप देख रहे हैं नुसरत फूड सीक्रेट्स। खुश रहें, हेल्दी रहें। आज हम बना रहे हैं 3 मुख्तलिफ रेमेडीज़ जो गला दर्द, गले की ख़राश और नज़ला ज़ुकाम और खांसी में भी इफ़ेक्टिव हैं। ये रेमेडीज़ हम किचन में मौजूद चीज़ों से बआसानी तैयार कर सकते हैं। ये चीज़ें हर घर और हर किचन में मौजूद होती हैं। तो चलें अपना टाइम ज़ाया किए बगैर हम अपनी रेमेडीज़ की जानिब और देखते हैं कि ये इफ़ेक्टिव रेमेडी कैसे तैयार होंगी। तो इसके लिए हमने सबसे पहले ले लिया एक पैन और अब इसमें हम 2 कप पानी ऐड करेंगे। तो पानी की क्वांटिटी आप डबल भी कर सकते हैं। जितने लोगों के लिए आपने तैयार करना है तो उस हिसाब से आप इसकी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। तो अब हम इसमें 3 अदद लौंग शामिल करेंगे और 1 चाइनीज़ फूल यानी बादियान का फूल ऐड करेंगे और 3 अदद सब्ज़ इलायची। इसको हमने खोल कर डालना है ताकि इसका अर्क जो है सही इसमें पानी में आ जाए। और इसमें मैंने 1 इंच का अदरक का टुकड़ा और 3 क्लोव्स जो हैं लहसुन के, उसको क्रश कर लिया है, उसको ऐड किया है ताकि इनका जो अर्क है वो अच्छी तरह से पानी में शामिल हो जाए। तो अब हम इसको मिक्स कर लेंगे और अब हमने इसको अच्छी तरह से बॉईल करना है और इसमें हमने तकरीबन 7 से 8 अदद काली मिर्च क्रश करके फ्रेश वो भी ऐड कर देनी है। और अब हमने इसको इतना पकाना है कि अच्छी तरह से ये पक पक कर पानी की क्वांटिटी जो है वो तकरीबन 1.5 कप रह जाए या 1 कप रह जाए। तो इससे ये होगा कि इसका तमाम अर्क जो है इसमें शामिल हो जाएगा और ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है गला दर्द में। और इसको आप दिन में 2 से 3 मरतबा इस्तेमाल करें तो इससे आपको गला दर्द में काफ़ी रिलीफ़ होगा। इसको बॉयल होते हुए तकरीबन 6 से 7 मिनट हो चुके हैं और ये बिल्कुल परफेक्ट रेडी हो चुका है। तो अब हम इसको स्टेन कर लेंगे और इसको हमने गरम गरम नहीं पीना, इसको थोड़ा नीम गरम हमने इस्तेमाल करना है। तो इसमें अगर आपको मीठा पसंद हो तो 1 चम्मच इसमें शहद जो है वो आप डाल सकते हैं और अगर शहद अवेलेबल ना हो तो आप इसमें गुड़ भी ऐड कर सकते हैं। तो ये बहुत इफ़ेक्टिव रेमेडी थी। अब चलते हैं हम दूसरी रेमेडी की तरफ। तो एक पैन ले लेते हैं और इसमें हम तकरीबन 1.5 कप पानी शामिल करेंगे। इसमें अब हम 5 से 6 अदद जो हैं तुलसी के पत्ते ऐड करेंगे और 4 से 5 अदद काली मिर्च वो भी हम क्रश करके वो ऐड करेंगे और इसको अच्छी तरह से पकाएंगे। अगर गले में दर्द हो तो गले में ख़राश हो तो उसके लिए आपने तमाम खुश्क चीज़ों से परहेज़ करना है। खटाई, मछली, दाल माश, इन चीज़ों का आपने परहेज़ करना है और मैदे से बनी हुई चीज़ों का भी इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना। और ये कहवा भी काफ़ी इफ़ेक्टिव है गले दर्द के लिए। तो इसको भी हम अच्छी तरह से बॉईल करेंगे और तकरीबन जब ये 1 कप रह जाएगा तब तक हमने इसको पकाना है और 1 कप से भी कम रह जाए तब भी बेहतर है क्योंकि इसका अच्छी तरह से तमाम चीज़ों का अर्क जो है इसमें शामिल हो जाएगा। और मैं यहाँ पे आपको बता दूँ कि इसको आपने इस्तेमाल कैसे करना है। तो इसको आपने नीम गरम इस्तेमाल करना है और इसको ऐसे पीना है जैसे चुस्की ले लेकर जैसे चाय पीते हैं हम, बिल्कुल आराम आराम से आहिस्ता आहिस्ता, जल्दी आपने इसको नहीं पीना। अब ये भी हमारी रेमेडी तैयार हो चुकी है और इसको भी हमने स्टेन कर लिया। तो अब हम चलते हैं तीसरी रेमेडी की तरफ। तो यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया है और इसमें मैंने 1 गिलास दूध शामिल किया है और दूध को हमने बॉयल आने तक गर्म करना है। और इसमें अगर आप मीठा चाहें तो शहद भी इसमें या गुड़ भी शामिल कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं दोनों में से कोई चीज़ इस्तेमाल नहीं कर रही। और यहाँ पे अब हमने इसमें हल्दी जो है तकरीबन 3 चुटकी के करीब हल्दी ऐड कर दी है। अब इसको भी हमने 2 से 3 मिनट अच्छी तरह से बॉईल कर लेना है ताकि हल्दी का जो असर है वो इसमें आ जाए, क्योंकि हल्दी जो है एंटीसेप्टिक होने की वजह से आपके गले को आराम पहुँचाएगी। ये थी गला दर्द की और रेमेडीज़ तीनों और काफ़ी इफ़ेक्टिव हैं। इनको ट्राई कीजिएगा और मेरी रेमेडीज़ आपको पसंद आएँ तो इनको
मेरी वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन का बटन भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो यहाँ पर मैंने इसमें हल्दी दूध में 1 चुटकी जो है सिनेमन पाउडर डाल दी है। ये भी बहुत इफ़ेक्टिव है। तो अब आप इनको ईज़िली गला दर्द के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं तमाम रेमेडीज़ को। और अपना फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपको ये रेमेडीज़ कैसी लगी। तो ये थी घरेलू नुस्खे से तैयार करदा 3 बिल्कुल आसान रेमेडीज़ जो आप इजीली घर में अवेलेबल चीज़ों से आसानी से बना सकते हैं। तो आई होप कि आपको ये रेमेडीज़ पसंद आएंगी। तो अपना फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा। तो कल फिर मिलते हैं इसी तरह की एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।